आज मैं बना रही हूँ खाने में बीफ पुलाव। ये यहाँ पे बीफ की अखनी वगैरह सब बन गई है, बस एक चावल भिगोने हैं। रायता बन गया। हमारे घर में ये वाला रायता खाया जाता है, खीरा गाजर वाला और प्याज इसके साथ। और यहाँ पे मैं हैक कर रही थी, अभी मैं बर्तन ही धो रही थी। ये देखिए मैंने अभी चावल भिगोए थे ना, देखिए ये डिश वॉशर लेकर ना, अगर आपको दिख रहा हो ये जो आपकी ऑयल वाली बॉटल होती है कोई भी, वो जो चिकनी होती है, उसमें मैंने थोड़े से कच्चे वाले ना चावल डाले हैं, दिख रहे होंगे। देखिए ये नीचे आपको दिख भी रहे होंगे। और बस इसका आपने खूब अच्छे से ना शेक करना है, तो सारी चिकनाई ले लेंगे और बोतल साफ़ हो जाएगी। मैंने यूट्यूब पे एक हैक देखा था कल ना, और मैंने ट्राई किया, इससे काफ़ी फ़र्क पड़ता है। कच्चे चावल और डिश वॉशर डाल के ना, जिससे आप वो धोते हैं लिक्विड वाला डिश वॉशर, बर्तन धोते हैं अपने, ये देखें डिश वॉशिंग लिक्विड जिसे कहते हैं, ये देखें वो डाल के चावलों के साथ शेक करने, देखिए किस हद तक बोतल साफ़ हो गई है। ये ऑयल वाली है, इसकी चिकनाई काफ़ी हद तक कम हो गई है। ये टोटका मुझे लग नहीं रहा था इतना अच्छा वर्क करेगा, बट ये बहुत अच्छा काम किया है। सिर्फ कच्चे चावल डालने हैं। आज जो है ना मैंने शामी कबाब भी बना के रख दिए। मैंने कहा ये बने रहने चाहिए, क्योंकि जब कुछ बनाने का दिल ना करे ना, तो बंदा इन्हीं फ्राई करके रोटी के साथ खा लेता। साथ में आज मैंने पुलाव बनाई थी। मुझे लगता है जब से मैं इधर आई हूँ मैं सबसे ज़्यादा बीफ की पुलाव बनाती हूँ, कि मेरे हस्बैंड को बहुत अच्छी लगती है ये। तो चिकन की तो पुलाव मुझे बनाए हुए काफ़ी टाइम हो गया, मैंने बनाना ही छोड़ दी। अब तो मैं बिरयानी भी आजकल काफ़ी दिन हो गए कि मैंने बिरयानी भी नहीं बनाई है। ज़्यादातर मैं ये बीफ की पुलाव बनाती हूँ, और मेरे व्लॉग में भी आपको यही देखने को मिलती है। कभी मैं किसी तरह से बना लेती हूँ, कभी मैं किसी तरह से। तो आज मैंने खाने में यही बनाया था। यहाँ से फिर नेक्स्ट डे का व्लॉग स्टार्ट होता है। मुझे तो याद है मैं तो आपको सलाम ही नहीं किया। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है आपकी? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह से। भी आप सोच होंगे मैं कहाँ जा रही हूँ, एक्चुअली हमारे एक रिलेटिव में शादी है, तो मैं वहाँ पे जा रही थी। आज उधर कुरान खानी है, शाम में मेहंदी है, तो मैंने ये वाला ड्रेस जो है वो पहन लिया, क्योंकि अभी मैं इधर बहुत ज़्यादा अपने फैंसी ड्रेस जो है वो नहीं लेकर आई हुई। कुछ ड्रेसेस ही हैं मेरे पास, तो उनमें से मुझे ये ड्रेस बेटर लगा, तो फिर मैंने आज यही वाला ड्रेस पहन लिया। यहाँ पर फिर मैं आ गई थी, यहाँ आकर जो है फिर कुरान पाक पढ़ा, यहाँ पे दुआ हुई। उसके बाद फिर मैं घर आ गई। घर आके फिर मैंने अपने हस्बैंड को शामी कबाब फ्राई करके दिए, अंडा बॉयल करके दिया, चाय दी उन्हें बना के। फिर ये हमारे घर के साथ ही रहते हैं, हमारे रिलेटिव्स जो हैं। मेरी नंद का घर भी है, ये उन्हीं के घर में शादी थी। तो यहाँ पे फिर मैं मेहंदी पे आ गई थी, क्योंकि फुप्पो जो है वो कुरान खाने के वक्त जब आई थी तो फिर वो यहीं थी, वो वापस घर नहीं आई थी, मैं फिर घर आ गई थी। तो यहाँ पे उसमें अपनी पिक्चर लेने की कोशिश कर रही थी, जो कि बिल्कुल भी अच्छी नहीं आ रही थी। और यहाँ पे बस ये एक छोटा सा इवेंट था। मैं इधर किसी की भी वीडियो नहीं बनाती हूँ, कि मेरी कोशिश होती है कि हर किसी इंसान की एक प्राइवेसी होती है, जिसे जो है ना वो डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए, क्योंकि हर इंसान कंफर्टेबल नहीं होता। इसलिए मैं जब भी किसी तरह के इवेंट पे जाती हूँ ना, तो मैं ज़्यादातर व्लॉगिंग वगैरह नहीं करती, ताकि किसी का फेस वगैरह ना। यहाँ पे जो है वो खाना खुल गया था, खाना खाकर फिर हम लोग घर आ गए थे। मैं इतना थक गई थी, मैं आती सो गई थी। यहाँ से फिर नेक्स्ट डे का व्लॉग स्टार्ट होता है। अभी मैंने फजर की नमाज़ पढ़ी थी, और नमाज़ पढ़ने के बाद ना मैं जो हूँ सबको घर में बॉयल अंडा और दूध देती हूँ। ये फूफो को एक अंडा देती हूँ, और इधर आप सोचोगे इतने सारे अंडे हैं, ये 2 अंडे मेरे मियाँ खाते हैं और 1 अंडा मैं खाती हूँ। उन्हें तो जितने मर्ज़ी आप उबले हुए अंडे खिला दो वो खा लेंगे, उन्हें उबले हुए अंडे बहुत अच्छे लगते हैं। तो मेरी सुबह की रूटीन है कि मैं फजर के बाद जो है सबको थोड़ा सा ही पका हुआ दूध, और फूफो तो वैसे भी दूध पीती हैं अपनी दवाई वगैरह के साथ, तो फिर मैं अब सर्दियाँ आ गई तो फिर मैं उन्हें बॉयल अंडा भी दे देती हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस वक्त 7:30 का टाइम हो रहा था, और मैं तो आधा ही खाती हूँ, एक भी मुश्किल से खाया जाता है मुझसे ना। बॉयल अंडा जो है कभी अच्छा लगता है, कभी नहीं, लेकिन मेरे हस्बैंड को तो ऑल टाइम अच्छा लगता है। उसके बाद फिर मैं सो जाती हूँ। फिर मैं 12 बजे उठती हूँ, और फिर मैंने उठ के अब मैं नाश्ता बना रही थी, और नाश्ते में आज मैं बनाई थी दाल के पराठे। मैं आपको एक बात बताऊँ कि मेरे घर में जिस दिन दाल बनती है ना, मेरे हस्बैंड को यही होता है कि तुमने ज़्यादा दाल बनाई है और दाल के पराठे बना रही हो ना। उन्हें ये पराठे बहुत अच्छे लगते हैं, लेकिन उनकी इन पराठों की शर्त है कि ये पराठे बहुत नरम नरम होने चाहिए, जैसे मलमल से नहीं होते उस तरह के। मेरे हस्बैंड अनोखे हैं, जिन्हें ना नरम पराठे अच्छे लगते हैं। लोगों को क्रिस्पी पराठा अच्छा लगता है, लेकिन उन्हें नरम नरम पराठा चाहिए होता है। इसलिए मैं ये वाले पराठे जो है ना बनाती भी छोटे हूँ। मुझे दाल के पराठे ना हमेशा छोटे छोटे अच्छे लगते हैं, और बनाती भी नरम नरम हूँ, क्योंकि उन्हें नरम ही अच्छे लगते हैं।
अच्छा, अक्सर लोग कहेंगे आप कुछ दिन आती हैं फिर गायब हो जाती हैं। पता नहीं यार, मेरी रूटीन को इस तरह से मिक्सअप हुई हुई है ना, बस कोई ना कंसिस्टेंसी बन ही नहीं पाती। बस इतने आपको पता है, जब मैं मैनेज करने वाली भी अकेली होती हूँ, काम होते हैं, मैं खुद इतना थक जाती हूँ, मेरा वॉइस ओवर करने को ही दिल नहीं करता। कभी कभार कुछ बना ही नहीं होता, बल्कि मैं काम कर रही होती हूँ, मेरा कुछ रिकॉर्ड करने को ही दिल नहीं कर रहा होता। और नया साल आप सबको मुबारक हो। देखते ही देखते 2026 आ गया। वक्त किसी के लिए नहीं रुकता, लेकिन अल्लाह पाक से बस दुआ है कि इस साल और इसमें आने वाले हर महीने को हमारे लिए अमन, ईमान, सलामती, इस्लाम, रहमान की रज़ामंदी और शैतान से हिफाजत के साथ दाखिल फरमाए। दुआ अल्लाह पाक से हम सबको और हमारे से जुड़े हर रिश्ते को नए साल में हर एक नेमत से खैर व बरकत के साथ, इज़्ज़त व वक़ार के साथ, राहत व सुकून के साथ, सेहत, तरक्की और खुशहाली के साथ हो, जिसमें हमारी दुनिया आखिरत की भलाई हो। इस हर नेमत से हमें सरफराज फरमाए। आमीन आमीन। और हमारे लिए साल बहुत खुशियों वाला हो। आज क्योंकि मैंने शादी पे जाना था, आज बारात का इवेंट था, तो मैंने घर में कुछ खाने को नहीं बनाया था। सुबह मैंने पराठे बना लिए थे। और आपको पता है कराची की जो शादी होती है वो लेट नाइट होती है। पंजाब में तो 10 बजे हाल ख़त्म हो जाते हैं, लेकिन ख़त्म हो जाते हैं, सॉरी, बंद हो जाते हैं। लेकिन यहाँ पे लोग 10 बजे ही हाल में जाते हैं। तो शाम में मुझे भूख लगी थी, तो फिर मैंने कुछ चोरियाँ मंगवा के खा ली थी। मैंने कहा तो शादी में जाएंगे, इतना टाइम लगेगा, तो हम लड़के वालों की तरफ से हैं, तो इसलिए बारात के साथ जाएंगे। तो बस यहाँ पे जो है वो गाड़ियाँ वगैरह सब आ गई थी, और बस हम लोग बैठ गए थे, और अब जो है सब रवाना हो गए थे। अच्छा, कराची में ना ऐसा लगता है एक जगह से दूसरी जगह जाने में कि बंदा ना एक सिटी से दूसरे सिटी में चला गया है। यानी कुछ कुछ जगह ना इतनी दूर होती है। और यहाँ पे मैं आपको अपना मेकअप वगैरह दिखाना जो है वो भूल गई थी, क्योंकि यार मैंने इतनी जल्दी जल्दी में तैयार हुई ना, इतना थोड़ा टाइम होता है, तो फिर उसमें ना मैं दिखा नहीं पाई थी। तो फिर मैंने कहा चलो मैं आपको यहाँ पे दिखा देती हूँ। फ़िलहाल यहाँ पे तो अभी हम लोग जा रहे थे हॉल की तरफ। वैसे तो शादियों वाला सीज़न है, मुझे लगता है हर कोई किसी ना किसी के घर में ना कहीं से तो शादी का कार्ड लाजमी आया होगा, दूर से आया या करीब से आए। तो शादियों का सीज़न है, हर जगह शादियाँ ही शादियाँ हो रही हैं। अच्छा, मुझसे किसी ने सवाल पूछा था कि आप शादियों पे भी नकाब करके जाती हैं, तो जी हाँ, मैं करके जाती हूँ। और मैंने अभी ही कुछ टाइम पहले ही स्टार्ट किया। हर इंसान ना छोटे छोटे स्टेप्स लेते हैं, फिर जाके वो करता है। पहले मैंने छोटी छोटी जगहों पे करना स्टार्ट किया था। पहले मैं सिर्फ बाहर करती थी, फिर मैंने अब जो है वो इवेंट्स पे करना स्टार्ट किया। तो इस तरह छोटे छोटे स्टेप्स लेकर ना हर इंसान कर लेता है, और ये हर इंसान की अपनी मर्ज़ी होती है। जबकि मेरी बहन नहीं करती होती, मैं करती हूँ। क्योंकि अक्सर लोग कहते हैं आपकी बहन तो नहीं करती, आप करती है। हर इंसान की अपनी मर्ज़ी है, जिसका दिल करे वो कर ले, जिसका दिल नहीं कर रहा वो ना करे। इसमें कोई किसी चीज़ की पाबंदी नहीं होती है, जो जिस तरह से कंफर्टेबल होता है वो उसी तरह से रहे। और यहाँ पे जो है बस हम लोग हाल में जो है वो पहुँच गए थे, और फिर मैंने कहा हम थोड़ी बहुत पिक्चर्स ले लेते हैं साथ में। जो है ये मेरा मेकअप था। वैसे मेरा मेकअप एक सिग्नेचर स्टाइल का, मैं ज़्यादातर एक ही तरह का मेकअप करती हूँ, जो कि सबको पता भी होगा। और पहले हम सोच रहे थे हम थोड़ी खड़े होकर पिक्चर ले लेते हैं, लेकिन फिर इतना रश था, मेरा बिल्कुल भी दिल नहीं कर रहा था खड़े होकर पिक्चर लेने को। फिर मैंने अपने हस्बैंड को कहा कि आप ऐसे ही पिक्चर ले लो। और ये मेरी फूफो थी, जो लोग कहते हैं आप अपनी सास को भी ब्लॉग में ले लिया करें, तो ये मैंने ले लिया। यहाँ पे साइड में नंद बैठी हुई थी। बस यहाँ पे जो फिर इवेंट स्टार्ट हो गया था, उसके बाद खाना खुल गया था। जिसकी सबसे ज़्यादा वेट होता है, जब आपको भूख लग रही हो ना, सबसे ज़्यादा वेट आपको खाने का ही होता है। और कराची वैसे भी अपनी बिरयानी में ना सबसे ज़्यादा मशहूर है। और मैं भी कहती हूँ कि कराची की बिरयानी बहुत अच्छी होती है, बहुत मज़े की। यहाँ पे खाने में बिरयानी थी, कौरमा था, और साथ में जो है मीठे में फिरनी थी। और यहाँ पे ना अच्छा मुझे एक चीज़ नहीं अच्छी लगती, और वो है वो यहाँ के ना ताफ्तान जो होते हैं वो मुझे नहीं अच्छे लगते। शायद हम पंजाब से, हमें नान खाने की आदत है ना, यहाँ पे शादी में मोस्टली ताफ्तान या सिंपल नान होते हैं, वो मुझे इतने अच्छे नहीं लगते। यहाँ हाल से बाहर इतना प्यारा मंजर लग रहा था ना। वैसे कराची को रोशनियों का शहर कहा जाता है, और इस व्यू को देख के ना ये वाली बात बिल्कुल सही लग रही है। बाकी कुछ जगह ऐसी होती है जो रोशनी की तरह ना कराची का शहर ही लग रही होती है। बस यहाँ पे जाने का टाइम हो गया था, तो फिर ये बड़ा शीशा मुझे दिख गया था, तो मैंने कहा चलो आपको मैं अपनी पूरी लुक दिखा देती हूँ। बस यहाँ पे अब जो है हम लोग निकल गए थे कि आगे जो है वो दूल्हे की गाड़ी जा रही है, बाकी फिर पीछे दूसरी गाड़ियाँ जो है वो जा रही हैं। यहाँ पे मैं वॉइस ओवर करते हुए ना एक पापड़ खा लिया, तो उसमें इतनी मिर्चें थी ना, इसमें मुझे पूरी मिर्चें लग गई हैं। और जब शादियों पे बोतल नहीं होती ना तो मुझे बड़ा वो होता है, क्योंकि मैं कोल्ड ड्रिंक की शौकीन हूँ, और मेरा ना खाना नहीं हज़म होता कोल्ड ड्रिंक के बगैर। तो यहाँ पे फिर मैंने अपने हस्बैंड को कहा था मुझे वापसी पे ना लिम्का पिला दो, तो वो यहाँ पे लेकर आए थे सोडा बार पे।
तो वो मेरे लिए लिम्का लेने गए और अपने लिए चाय, फुप्पो के लिए भी चाय। और रास्ते में फिर बारिश स्टार्ट हो गई। इतना कोई अच्छा सा ये वो बन गया था ना, आउटिंग हो गई थी। मैं अपने हस्बैंड को ये कह रही थी, जाते हुए मुझे सबसे ज़्यादा मज़ा अभी आया क्योंकि ना बारिश हो गई, बारिश देखने को मिली और साथ में लिम्का। मेरा तो खाना ही हज़म कोल्ड ड्रिंक के बगैर नहीं होता, चाहे जितनी मर्ज़ी सर्दियों मैंने कोल्ड ड्रिंक ही पीनी है। मैं कोई चाय लवर नहीं हूँ, चाय मैं बहुत कम पीती हूँ, मैं कोल्ड ड्रिंक की ही शौकीन हूँ। और बाहर इतनी बारिश हो रही थी ना, इतना मज़े का मौसम हो गया था ना। खैर बस यही आज का व्लॉग था। उम्मीद है आप लोगों को अच्छा लगा होगा, क्योंकि अब हम घर जाके सिर्फ आराम करेंगे क्योंकि सब 1:45 का टाइम हो रहा था और शदीद हम थक गए थे। बताइएगा किस किस जगह बारिश हो और कैसा मौसम है। मुझे लगता है हर जगह बहुत सर्दी पड़ रही है। तो खैर अब आपसे नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए जी। अल्लाह हाफिज़।